हाय गाइस, वेलकम टू आवर चैनल रेड चिली टेस्ट। और आज हम बनाने जा रहे हैं मलाई कोफ्ता, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। ये देखिए कितना लजीज लग रहा है। इसके लिए हम शुरू करते हैं ग्रेवी के लिए, जिसमें हमने टमाटर, हरी मिर्च और प्याज लिए हैं, और काजू और 1 इंच टुकड़ा अदरक और कुछ कलियां लहसुन की। इसमें हमें ऑयल लेना है, जीरा डालना है, इसमें हमने तेज़पत्ता डाला, दालचीनी की 2 टुकड़े एंड काली मिर्च, 2 बड़ी इलायची, 4 से 5 लौंग ले लेनी है। उसमें हमने अदरक और लहसुन ऐड करेंगे। इसे अच्छे से सौते कर लेना है काजू डालने के बाद। और इसमें हम हरी मिर्च और प्याज को भी ऐड करेंगे। अब इन्हें अच्छी तरह से चला लेना है, पूरी तरह से नहीं पकाना है। अब इसमें टमाटर ऐड करेंगे और इन्हें अच्छी तरह से पकाएंगे। इन्हें हमें करीब 2-2 मिनट पर ढककर चेक करना है। ये बीच में चलाते रहना है इसको। ये थोड़ा सा हो चुका है तो हम इसमें मसाले मिला सकते हैं। पहले हम नमक ऐड करेंगे, लाल मिर्च 1 चम्मच या 2 चम्मच, आप जितना ज़्यादा तीखा रखना चाहते हो, धनिया 2 से 3 चम्मच, हल्दी 1 चम्मच, और अच्छी तरह चलाते हुए फ्लेम को बंद कर देंगे। इसे अच्छे से चलाते रहिए। ऊपर से हमने अमचूर ऐड किया हुआ है। इसे रखने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए निकाल लेते हैं। ये कुछ इस तरह से इसे मिक्सी में हमें पीस लेना है। अब हम 1 कटोरी पिसा हुआ मावा लेंगे। इसमें 1 कटोरी मैदा, हरी मिर्च और किसा हुआ अदरक और धनिया चॉप किया हुआ 1 से 2 चम्मच, और नमक ऐड करेंगे। इसमें दूध मिलाते हुए एक डो अच्छी तरह से तैयार कर लेना है। ध्यान रखिए बहुत ज़्यादा गाढ़ा पेस्ट टाइप का नहीं बनाना है। ये डो रहेगा जैसा हम आटे का डो बनाते हैं, पर थोड़ा सा लूज रखना है इसको, जिससे हम इसे अच्छी तरह से गोल गोल बॉल्स बना पाए। ये देखिए, अब इसे रखकर छोड़ दिया हमने 5 से 10 मिनट के लिए। अब इसके बाद हम इसमें से लोइयां रेडी करेंगे, जो हमारे बॉल्स बनाने वाले हैं हम मलाई कोफ्ता के लिए। ये देखिए कुछ 1 से 1.5 चम्मच बड़ा साइज ले लिया है हमने। कुछ इस तरह से पूरी की लोई जितना हम ले सकते हैं, और जो थोड़ा सा हमने इस तरह का शेप दिया है। अगर आप चाहें तो इसे गोल शेप में भी रख सकते हैं। और ये हमने लेयरिंग के लिए मैदा लिया हुआ है। जब हमारा तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें एक एक करके सारे बॉल्स को अच्छी तरह फ्राई करेंगे। देखिए बीच बीच में हम इस पर ऑयल डालते रहेंगे और इनको थोड़ा हल्का हल्का करके हमें चलाते रहना है। एकदम से प्रेशर नहीं डालना है, क्योंकि ये अभी सॉफ्ट है। कुछ इस तरह से ये हमारा सिकने के बाद हमें दिखने वाला है। ये देखिए पूरी तरह से हो चुका है। अंदर से भी एक बड़ा ही अच्छा सा टेक्सचर आ रहा है और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम ग्रेवी के लिए ऑयल और जीरा ले लेंगे। इसमें हमने जो हमारा पिसा हुआ मसाला था वो ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। इसे अच्छे से चलाते रहिए। और जब हमारा जो ग्रेवी है वो थोड़ा सा ऑयल छोड़ने लगे तो इसमें 1 चम्मच कसूरी मेथी हाथों से पीसकर ऐड करें। इसमें 1 चम्मच, 1 से 1.5 चम्मच, आप जितना मीठा रखना चाहते हैं उतना केचप ऐड कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा नहीं करना है, 2 चम्मच काफ़ी है। इसके बाद हमें 1 चम्मच चीनी ले लेना है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें हमने फुल क्रीम दूध ऐड किया है। 1 कप करीब आप ले सकते हैं, और इसे चलाते रहें। इसमें रुकना नहीं है, इसमें आपको जब तक अच्छी तरह से उबालना आ जाए तब तक चलाते रहना है। ये देखिए कुछ इस तरह से हमारी ग्रेवी रेडी हो गई है, और हमने हमारे कोफ्ते पहले ही रेडी कर लिए थे। कुछ इस तरह से हम इसको सर्व करेंगे। एंड ये गाइस बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और एक बार बनाने के बाद हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर एक बार हमको बताएं।
और आगे हम कौन सी रेसिपी बनाएं उसके लिए भी एक बार हमें कमेंट करें। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। ऐसे ही बेहतरीन रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड फॉलो ज़रूर करें। थैंक यू।